Later. Hi guys, welcome to Kind of Physio Couple. ये है सिफा बेमन, इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर और यूट्यूब ब्लॉगर। बनने वाले यूट्यूब ब्लॉगर बोल सकते हो। नहीं नहीं तो, नहीं फेमस इंस्टाग्राम यस इन्फ्लुएंसर। ओके, तो आज यह है, इनको थोड़ा पेन रिलेटेड प्रॉब्लम थी। काम करने का जो तरीका होता है बहुत हार्ड होता है, बैक पोस्चर की वजह से बहुत पेन्स होता है बैक में, नेक में। इनका भी सेम वही रूटीन होता है जैसे बाकी यूट्यूबर का होता है। काफी घंटों एडिटिंग करनी होती है, 3-3 4-4 घंटे 5-5 घंटे कभी कभी, जैसे बड़ी वीडियोस होती है। फिर उनको एवरीडे शूट करना होता है, कंटेंट बनाना होता है, उसमें उनके पोस्चर बहुत खराब होते हैं। उनका जगह पे ट्रैवल करना होता है, किसी कैसी सिचुएशन में वीडियोस बनानी है, तो उस वजह से उनको बहुत प्रॉब्लम्स होती है। तो उनको आज प्रॉब्लम है, तो आज हमको उन्होंने रिक्वेस्ट किया, तो उनका आज हम अलाइन करेंगे। तो yes. आपको कहाँ पे पेन है? ये ना मुझे पहले से पेन मतलब होता है राइट पैर में ज्यादातर, ये दोनों घुटनों में मेरे पेन होते हैं। एंड बैक, मेरी बैक है ना बहुत, मैं एक्चुअली जिम एंड ऑल जाती हूँ तो बॉडी ना बहुत स्टिफ हो जाती है एकदम। तो वो भी प्रॉब्लम है बस। ओके, एंड आपको और कहाँ पे पेन है और स्टिफनेस कहाँ पे? और दिमाग में। दिमाग में बहुत दर्द है, सोचता रहता है ना दिमाग पूरा कंटिन्यूस कंटेंट। हाँ, और पर्सनल लाइफ भी, तो इसके लिए हाँ, क्योंकि सोशल मीडिया और पर्सनल लाइफ को बैलेंस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये सब जो आदि बॉडी में पेन होता है ना, उसकी वजह से भी मतलब होता रहता है, टेंशन स्ट्रेस से। तो अगर बॉडी का रिलीफ होगा तो ये भी रिलीफ हो जाएगा, मुझे ऐसा लगता है। डॉक्टर शिफा। यस। ठीक है, तो अभी हम शुरू करते हैं। क्या करने वाले, बाप रे बाप। नहीं, सिर्फ खड़े हो जाइए। अभी से रिलैक्स हो गई शिफा। नहीं, मैं देख रही हूँ कि मुझे आवाज आनी चाहिए, अगर कुछ टूटेगा तो तो ही मैं बता सकती हूँ ना। अच्छा, अभी यहाँ पे कभी पेन होता है ये एरिया में? हाँ हाँ होता है, जब बहुत ज्यादा सर दर्द होता है ना तब। हेडेक होते हैं, राइट? हाँ। यहाँ पे शोल्डर में पेन आता है? हाँ, जिम के टाइम। ओके, यहाँ पे कहीं? हाँ, यहाँ कहीं पेन होता है? इतना कभी नोटिस नहीं किया मैंने अपनी बॉडी को। स्टिफनेस हाँ, स्टिफनेस तो हो जाती है बॉडी में बहुत। हाँ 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 हाँ, राइट, होता है होता है। यहाँ पे ये पार्ट लोअर बैक में? नहीं नहीं, लोअर बैक में तो कभी कभी पेन होता है, कभी कभी होता है ना। हाँ। ठीक है, तो अभी आप यहाँ पे ऐसा उल्टा लेट जाइए ऑन योर स्टमक, और फिर निदा ने वो गोल्डन दुपट्टा निकालते हुए फांसी का फंदा सबने यूज किया ये दुपट्टा। आज तुम्हारे पे भी यूज। लेडी हाथ पीछे, हाथ ऐसा पीछे नहीं, बिंदास रिलैक्स। हां, नॉर्मल। पीछे आ जाओ, थोड़ा पीछे मुंडे ऐसे। अरे नहीं तरफ कोई भी। हां, ये ऐसा रिलैक्स, हाथ पीछे पीछे, हां रिलैक्स। इतना एक्साइट हो गई एकदम। मैंने भी ऐसे तोड़ी हूँ किसी की हड्डी। किसकी? मतलब मेरे भाई लोग की। अच्छा, जिम जाते हैं ना वो लोग, तो ऐसे बैठ के तोड़ी उन लोग की पीठ की हड्डी। वाकड़े तो नहीं चल रहे अब? नहीं नहीं, बहुत सही है। ओके, ब्रीथ इन एंड सांस पूरा मुंह से छोड़ना। ओके, ब्रीथ आउट, बॉडी रिलैक्स, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, बॉडी एकदम रिलैक्स है। कुछ टूटा है क्या? तुमको ज्यादा फील होना चाहिए। मशीन भी लगाना। रिलैक्स। ये रिब्स अपना अलाइन किया, साइड का होता है ना ये। रीढ़ की हड्डियां टूटे। ओ माय गॉड। ओह भाई साहब, आया यार, अब मजा आई। उधर ही रखो ब्रो। हमारी वीडियो में तुम्हारा एक्सप्रेशन ही दिखेगा, क्या मजा है। मैं आ जाती हूँ। कम इनका ये बहुत माइनर फर्क है, नेचुरली सब में होता है। जो पैर पे हम ज्यादा वजन देते हैं ना, जैसे ऐसे खड़े रहना है या कोई भी एक तरफ, तो यहाँ का जो गैप होता है ना वो थोड़ा कम हो जाता है।
लेकिन सबके पैर हाथ छोटे ही होते हैं ना, एक छोटा एक बड़ा होता है ना। हर इंसान की हैबिट होती है ना एक पैर पे ज्यादा वजन देने की। जब हमारे दोस्त लोग से बात करते हैं फैमिली, तब जब कंफर्ट जोन में होते हैं तो कैसा हम ऐसे खड़े रहते हैं, मैं भी रहता हूँ, सब लोग रहते हैं और बहुत नेचुरल है। तो ये यहाँ का गैप कम हो जाता है। हाँ, ये दो बोन का जो गैप होता है ना, इतना गैप होना चाहिए, तो वो कम हो जाता है, उस वजह से हमें छोटा लगता है ये। ओ आवाज आ रही? बाकी होगी मेरी कभी नहीं टूटी आज तक। आज टूटी हाँ। एकदम लूज। ओ मेरे सही सलामत है ना? कैसे जाएगी? खींच के नीचे आते। आराम से झटका, डोंट पैनिक। थोड़ा वो होता मजा आ है रही है। बॉडी, वो थी तुम्हारी ब्रो मेरे को सबसे ज्यादा गुदगुदी होती है। ये देखो हल्का चौड़ापन नहीं है। ये जो था ना गैप इसका था वो खुल गया ऐसा, लाइक अभी दोनों अपनी जगह पे आ गए। एक्चुअली दोनों पैर में गैप कम होता है, ऐसा नहीं एक में ही हुआ। समझो कि यहाँ पे 20% गैप कम हुआ, तो यहाँ पे 40% कम हुआ, तो यहाँ पे थोड़ा ज्यादा कम लगता है। फुल दोनों जाते हैं, क्योंकि दोनों पैर पे हम अक्की बॉडी का वजन रख के चलते हैं। नीचे का जो फ्लोर होता है, रास्ता है या कुछ भी है, खड्डे वाले रास्ते आते हैं, पत्थर आते हैं पैर के बीच में, तो कैसे अपना डिसबैलेंस या एंकल पे होता है। हाँ, हील्स पहनते हो आप लोग, तो एंकल पे बहुत लोड आता है, वो रीजन से दोनों पैर में गैप कम होता ही है, डिसअलाइनमेंट होती ही है। पर किसमें ज्यादा किसमें कम, इसलिए कोई नीचे बड़ा होता है, वो फुटता ज्यादातर दोनों ही है, दोनों अलाइन हो जाते हैं। अब एकदम लूज। कोई भी हड्डी फोड़ेंगे ना, पैनिक नहीं हो रहा, एकदम लेटे रहो, कुछ एंड नहीं हाँ, एकदम बॉडी फ्री रखना। फौरन होता है वहाँ एंड पे। दूसरा चीज क्या है, जब मैं करूंगा ना तो रेजिस्ट मत करना। मैं क्या होता है कि मैं बोन पे काम कर रहा हूँ, ठीक है, ऊपर मसल्स है फिर बोन्स है। अब मैं अगर अपने मसल्स रिलैक्स छोड़े तो मेरा प्रेशर बोन्स तक जाएगा। आपने रेजिस्ट किया मतलब आपने अपने मसल्स को एक्टिवेट किया मुझे वो चीज़ करने से रोकने के लिए। तो आप जब मसल्स को एक्टिवेट करोगे तो मसल स्टिफ हो जाएगा, मुझे करने नहीं देगा, एंड मैं मेरी ताकत लगाऊंगा तो मसल्स खींच जाएगा, जो नहीं खींचना चाहता है, तो मसल्स में पुल आ जाएगा, मसल पेन हो जाएगा शुरू। इसलिए बॉडी रिलैक्स होना बहुत जरूरी है, उतना ही फिर अच्छा लगेगा। एकदम रिलैक्स रखिए। नहीं कुछ नहीं, एकदम रिलैक्स, एकदम रिलैक्स। ये हमने पेल्विस बोन को अलाइन किया। जनरली जेंट्स लोग को बहुत होता है क्योंकि यहाँ वॉलेट रखने की आदत है, अब सबकी छूट गई, पहले बहुत रखते हैं यहाँ वॉलेट रखते हैं। तो कैसा नीचे एक हिप बोन है, दोनों की लेवल सेम है। जब वॉलेट पे बैठ रहे हो, सीट पे बैठ रहे हो, एक जगह वॉलेट है तो जरा उठ जाता है ना, बोन आपका उठ जाएगा तो डिसअलाइनमेंट होगा, तो आगे जाके फिर प्रॉब्लम आती है। तो ये हमने वो अलाइन किया। पेन है, पेन हो रहा है पेन भी। 1 मिनट और नहीं आई स्टार्टर था, अभी मेन कोर्स है, फिर डेजर्ट बाकी है। ये अभी स्टार्टर हुआ है अपना। ओके देखो ये पैर को, ये पैर वाला लेफ्ट वाला, ओके ये वाला तो हुआ। एक नंबर हुआ एकदम दूर तक ना। हुआ आवाज आई बहुत जोर क्या ये आते गाई ना जोर से आवाज आई। ये वाला पैर मतलब सोच रहा हूँ कितनी वो है स्टिफ मेरी बॉडी, तभी मैं ऐसे लड़कों से ऐसे चलती हूँ। एक्चुअल में ब्रो शिफा भाई। ये दोनों हाथ यहाँ पे रखिए पीछे, फिंगर लॉक करिए। एल्बो थोड़ा क्लोज। फिर आपको पीछे लीन होना है, पीछे आना नहीं, पैर वहीं पे रखना, सिर्फ लीन होना है। लूज, बहुत जोर से आवाज आई ना ब्रो। बहुत जोर से थी। कैसा है शोल्डर अभी? हाँ मजा आ रही है। सांस एकदम लूज, एकदम बॉडी लूज। मेरी मुंडी ठीक है। बहुत दूर से आवाज आई थी। ये बहुत सारा आपके सर्वाइकल में प्रॉब्लम थी, उस वजह से ज्यादा चीज अलाइन लूज। भाई साहब
तुम लेटे रहना। हंसी का फंदा लगा रहे क्या? हाँ हाँ अरे बाप रे बाप। एकदम बॉडी को रिलैक्स रखना है, कुछ नहीं करना है, लेटे रहना है बस। मैं खाली स्ट्रेच देने वाला हूँ जिससे क्या पूरा बैक का जो बोन है ना अलाइनमेंट पूरा हो जाएगा, स्ट्रेच होगा बस, और कुछ नहीं। इसमें कोई झटका वटका नहीं है, एकदम रिलैक्स रखना रिलैक्स लो एकदम बॉडी छोड़ दो लूज है। लेटे बस बस लेटे, आराम से आराम से। तुम यही हो तुम्हारा नाम क्या है मैं कहाँ हूँ बहन, तेरे सासू माँ के घर में, गजनी की औलाद। ये क्या हुआ? एक है तो तो 10 तक काउंट अच्छा याददाश्त भी चली जाती है क्या? ये ना Oh तुम्हारा my God. स्पाइनल ट्रैक्शन था जिसमें पूरा स्पाइनल लाइन होता है। हाँ आखिरी बोन जो होता स्पाइनल है ना पे ही टेल है। बोन, वहां तक प्रेशर जाता है, पूरे बोन को पूरा अलाइन करता है। ये बहुत फायदा देगा आपको। बैक में कहीं प्रॉब्लम रहेगा ना, चला रह भी गया तो भी पूछा। ऑडियंस हाँ। कैसा लग रहा है अभी आपको? कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है, थोड़ी मसल्स ऐसा लग रहा है, बोन्स थोड़े अपने जगह पे आ गए, जगह पे आ गए। इधर उधर हो गए थे। एंड आपको जो नेक में जो प्रॉब्लम होती है, स्टिफनेस लग रहा था जो बैक में लग रहा था, वो हाँ कैसा ये लग बहुत रिलीफ है। मुझे लगता है कि उसकी वजह से ही ना मुझे सर में बहुत पेन होता था, और ऐसे मतलब एक दो डॉक्टर ने तो बोले माइग्रेन भी हो सकता है तुमको, ऐसे मतलब बोल चुके हैं लोगों ने, तो शायद अभी वो ठीक हो जाए। रहा है? बट बहुत रिलीफ फील हो रहा है, बॉडी थोड़ी अच्छी हो रही है, मतलब अच्छी हो गई। हाँ नाइस, 10 में से लव्ड कितना इट। रेटिंग करना चाहोगे? 10 में से 9 दूंगी मैं। एक इसलिए नहीं दूंगी क्योंकि मेरी एक दो जगह की है ना हड्डी टूटी नहीं। पता नहीं क्या पता वहाँ हड्डी नहीं हो। वहाँ पे डिसअलाइनमेंट नहीं हाँ बैठने दी। हाँ हाँ हाँ, इसलिए शायद तो वो मेरी बॉडी की गलती है, उनकी गलती नहीं है। बट मैं 9 मार्क्स दूंगी बिकॉज बहुत अच्छा लगा मुझे, और मुझे ऐसा लग रहा है आज अच्छी नींद आएगी मुझे, मतलब। और मैंने फर्स्ट टाइम करवाई हुआ, आई स्वेयर, और मुझे ऐसा लग रहा था एक आध हड्डी मेरी चले जाएगी। बट बहुत अच्छा लग रहा है अब अच्छा लग रहा है। अब शायद थोड़ी देर बाद और अच्छा लगे मुझे। यस, जैसे ब्लड फ्लो बढ़ता जाएगा ना बॉडी में, हाँ सब पेन भी रिलीज होगा, ये होगा हाँ। धीरे धीरे। तो ये ज्यादातर मतलब क्या हेल्प करता है, मतलब जैसे बोन्स के लिए हेल्प करता है या फिर वो ब्लड के उसके लिए भी? सब कुछ। जैसे जब बोन की पोजीशन खराब होती है ना, डिसअलाइनमेंट हाँ होती है ना, तो धीरे धीरे ओवर द टाइम ना हमें उस स्टेज पे लेके जाती है जब बोन उस पोजीशन में आ जाता है कंप्लीटली। जैसे हाँ उनको सर्वाइव, बहुत लोगों को सर्वाइकल प्रॉब्लम होती है। हाँ ये गर्दन ऐसी है, राइट, ये नेचुरल है, हाँ नेचुरल पोस्चर है। ये शोल्डर का यहाँ से जा रहा है, यहाँ तक मेरी उंगली जा रही हाँ है, ये हाँ स्ट्रेट हाँ लाइन है। बहुत लोग की जो जिसका स्क्रीन टाइम ज्यादा होता है, जैसे तुम लोग का, तो ये आगे आ जाती है, तो यहाँ पे हाँ सर्वाइकल दुखता है। एंड हाँ तुम लोग उसको कुछ करोगे नहीं, पेन किलर्स खा के चला लोगे, हाँ। तो ओवर द टाइम, ओवर द इयर्स क्या हो जाएगा पता है, ये जो बोन है ना अपनी इस तरीके से पोजीशन ले लेगी। बोन उस पोजीशन में वो आ बोलते हैं जाएगा ना कैमल, फॉरवर्ड हेड। कैमल कैमल हम कैमल हम कैमल जैसा हम्प यहाँ बोलते पे हैं ना। होता है, हाँ C5 फिर आपका हाँ ये हेड ऐसा हो जाएगा। डिटेल आपका बैक है, किसका आपने देखा है ऐसा बैक होता है, ऐसा किसको ऐसा मेरे होता है। भाई का है ऐसा हाँ, थोड़ा। तो ये जो है ना, ये पोस्चर खराब होता है, इसको हाँ स्कोलियोसिस बोलते हैं। अच्छा तो अच्छा। स्कोलियोसिस में एक बार तुम्हारा बॉडी कन्वर्ट हो गया ना, तो सोने में भी आपको तकलीफ होगी, बैक इतना हंच हो गया है, तो यहाँ पे जो कर्वेचर, नेचुरल कर्वेचर होता है ना, वो ज्यादा कर्व हो जाएगा अंदर की तरफ, तो वो सोने में बहुत डिस्कम्फर्ट होगा। अच्छा फिर अच्छा। हमेशा यहाँ पे कुछ रखने का मन करेगा, ठीक है, उल्टा सोएगे चेस्ट पे तो ये उठा उठा लगेगा, यहाँ से ये बात, ये ज्यादा नीचे झुका हुआ, तो बहुत सारी चीज में प्रॉब्लम है। स्कोलियोसिस होने जाएगा मतलब बॉडी पूरा स्ट्रक्चर ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। तो ये इस चीज को बचाता है होने से। हम अच्छा। अलाइन करते रहेंगे ना उसको, तो क्या हो जाएगा, थोड़ा भी जो काम करने से डिसअलाइन होता है ना, तो वापस अलाइन हो जाता है, तो स्ट्रक्चर जो है ओरिजिनल पोजीशन में ही रहेगा। थोड़ा खराब होगा फिर से हम ठीक कर देंगे, नहीं करोगे तो वो उस पोस्चर में चला जाएगा, फिर उसको बहुत अच्छा। लंबे सेशंस लगेंगे ठीक करने तो ये कितने कितने टाइम में करवाना चाहिए? के। ऐसा एडवाइजेबल है मंथ में 2 बार करा लो। 2 बार? वर्क शेड्यूल वैसा है, जब आप जिम जा रहे हो, कहीं काम कर रहे हो एज ए ब्लॉगर, तो आपको 2 टाइम कराओगे तो लाइक अच्छा है। और अगर आपको ऐसे बढ़िया नॉर्मल लगेगा। इंसान हो जो 9 to 5 जॉब कर रहा हो, मतलब। वो भी 2 बार, क्योंकि उनका 9 to 5 जब जॉब करते हैं 8-8 घंटा 10-10 घंटा जॉब करते हैं, तो भी तो डेस्क पे बैठ के ही करते हैं। वन गो में 5-5 6-6 घंटा कंटिन्यूस बैठते हैं, फिर लंच ब्रेक होता है, वो वॉशरूम 1-2 बार गए, बाकी तो बैठ बैठ के काम करते हैं, उनको भी तो बैक पे कितना लोड आ रहा है। और स्पाइन सबसे मेन पार्ट है बॉडी को बैठने में, चलाने में, तो वहाँ पे जो भी काम इनफेक्ट करते हैं उस पर लोड आता ही आता है। तो ये सबके लिए देखा जाए तो 2 टाइम एडवाइजेबल है। थम्स अप।